पहचान ही नहीं कर पाए। इसकी तस्दीक तब हुई जब जांच ठीक तरह से की गई। 13 महीने बीत जाने के बाद अब दोनों की पहचान मादा शावकों के तौर पर की गई है। शावकों के नामकरण के बाद तक दोनों मादा और नर के रूप में पहचाने गए थे। ऐसे में वन्य जीव प्रेमी चिड़ियाघर प्रबंधन पर सवाल उठा रहे हैं कि इतना समय बीतने के बाद अब पता लगा है कि चिड़ियाघर प्रबंधन को इसे लेकर जिम्मेदारी अधिकारियों पर कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। उधर वन्य जीव